अगर कभी-कभी आपका भी दिल चाहता है कि बहुत ही चटपटा खाया जाए, तो ये आलू और हरी मिर्च की रेसिपी आपके लिए है। ये बहुत ही झटपट बन जाने वाली रेसिपी है और इसका जायका बहुत ही मज़ेदार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 10 से 12 हरी मिर्चें ले ली हैं। इन्हें अच्छे से धोकर बीच में से मैंने लंबाई में काट लिया है। इसके साथ थोड़ी सी शिमला मिर्च ली है, एक प्याज लिया है, एक ही मैंने बड़ा टमाटर लिया है, 8 से 9 मैंने लहसुन के जवे लिए हैं। मेंशन किए हुए सारे मसाले मैंने लिए हैं। आलूओं को इस तरीके से मैंने धोकर छील कर काट लिया है। 2 आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ों को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक यहाँ पर मैंने बड़ा कटोरा लिया है, उसमें मैंने सारी चीज़ों को एक ही जगह में शामिल करना है। मिसाले भी हम साथ ही शामिल करेंगे। अब हाथों की मदद से हम इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि हमारे आलूओं पे और हरी मिर्चों पर अच्छे से मसाला लग जाए। पैन में मैंने यहाँ पर एक पकाने वाला चम्मच तेल लिया है। जब वो थोड़ा सा गर्म हो गया था तो मैंने इन सारी चीज़ों को उसके अंदर शामिल किया है। खुशबू बढ़ाने के लिए मैंने थोड़ा सा ज़ीरा और अजवाइन डाली है। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना, 3 से 4 चम्मच बस यहाँ पर मैंने छोटे जो चम्मच होते हैं वो पानी के डाले हैं और ढककर इन्हें हल्की आंच पर पकाने के लिए रख दिया है। 2 से 3 मिनट के बाद मैं इसके अंदर कड़ी पत्ता शामिल कर रही हूँ। अगर कड़ी पत्ता आपके पास नहीं है तो आप पुदीना शामिल कर सकते हैं। अच्छी तरह मिलाने के बाद मैं इसे दोबारा हल्की आंच पर पकाने के लिए रख दूँगी। आप जानते हैं कि आलू हमारे बहुत जल्दी गल कर तैयार हो जाते हैं। आलू यहाँ पर हमारे गल चुके हैं। इसके ऊपर मैंने 2 नींबू का रस शामिल किया है और अच्छे से मिलाने के बाद मैंने चूल्हा बंद कर दिया है। नींबू का रस हम आखिर में इसलिए मिलाते हैं ताकि वो कड़वा ना हो। आलूओं का पानी हमने अच्छे से खुश्क करना है और तेल निकल आने तक हमने इसको पकाना है। तो हमारा मज़ेदार सालन बनकर तैयार हो चुका है। अपने लिए, अपने घर वालों के लिए इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।